अरे भैया सुबह से कुछ नहीं खाए, कुछ पैसा दे दो। क्या सुबह से कुछ नहीं खाया है? नहीं भैया, मेरे रहते हुए कोई भूखा किससे रह सकता है। ये लो पूरा पर्स रखो। अरे नहीं भैया, सिर्फ 20 रुपया दे दो। अरे 20 रुपये में क्या हुआ, ये लो पूरा पर्स रखो, बहुत पैसा अपने पास। लेकिन भैया, अरे रखो रखो, कोई बात नहीं, रखो। कैसा लगा मेरा मजाक?